अरे सुनो सुनो, जंगल के छोटे दोस्त, एक ऐसी कहानी सुनने के लिए तैयार हो जाओ जो तुम्हारे दिल को धड़का देगी, हंसी से पेट पकड़ा देगी और हिम्मत का एक बड़ा सबक भी सिखा देगी। ये है छोटा शेरू की कहानी। एक छोटा सा शेर जो अपने बड़े सपने के साथ जंगल के सबसे खतरनाक रास्ते पर निकल पड़ा। क्या शेरू अपने दोस्तों के साथ खजाने तक पहुंच पाएगा या जंगल के सांप और भूत उसे रोक देंगे? चलो ये दिलचस्प सफर शुरू करते हैं। और हां, अपनी हंसी तैयार रखना। हा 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 हा। शेरू शेर, भोलू बंदर और मिट्ठू तोता तीनों बहुत गहरे दोस्त थे। तीनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। एक दिन शेरू ने सुना कि दूर कहीं एक पुराने मंदिर में एक चमकता मोती है, जिसको पा लेने पर सब जगह खुशियां ही खुशियां आ जाएंगी। उसने फैसला कर लिया था कि वो उस मोती को लाकर अपने पिता राजा शेर सिंह को लाकर देगा। फिर चारों ओर खुशियां ही खुशियां होंगी। शेरू ने यह बात अपने तीनों दोस्तों को बताई। वहाँ जाना बहुत खतरनाक होगा। मैंने भी सुना है कि वहाँ जाने का रास्ता बहुत कठिन है। नदियों में बड़े बड़े मगरमच्छ हैं और एक बड़ा सा सांप भी है जो पलक झपकते ही वहाँ जाने वाले को निगल जाता है। तो डरना किस बात का? हम तीनों मिलकर वो मोती को लेकर आएंगे और महाराज को सौंप देंगे। तो क्या महाराज हमें जाने देंगे? तीनों महाराज के पास चल दिए। महाराज शेर सिंह अपने दरबारियों के साथ बैठे हुए थे। शेरू ने महाराज को अपनी बात बताई तो महाराज ने पहले तो मना कर दिया, पर शेरू ने उन्हें मना लिया। महाराज की आज्ञा पाकर तीनों अपनी मस्ती में अपनी मंजिल की ओर चल पड़े। चलो दोस्तों आगे बढ़े, डर को दिल से बाहर करो। शेरू भोलू मिट्ठू आए, जादुई मोती लेने जाए। जंगल है घना, रात भी काली, पर हम नर हारेंगे, हिम्मत निराली। पंखों में जोश, मन में है आस, गाएंगे मिलकर बढ़ेगी विश्वास। राह में आई नदी गहरी, पर हम पार करेंगे पहरी। हिम्मत से हम आगे जाएंगे, हर मुश्किल को दूर भगाएंगे। गीत खुशी के गाते गाते मंजिल को अपनी पाएंगे। एक दिन आएगा, मोती चमकेगा, हमारी मेहनत रंग लाएगा। जंगल है घना, रात भी काली, पर हम नहीं हारेंगे, हिम्मत निराली। हिम्मत से हम आगे जाएंगे, हर मुश्किल को दूर भगाएंगे। गीत खुशी के गाते गाते मंजिल को अपनी पाएंगे। एक दिन आएगा, मोती चमकेगा, हमारी मेहनत रंग लाएगा। शेरू ने देखा कि एक मगरमच्छ
चुपके से उनके पास ही आ रहा था। शेरू चिल्लाया, भोलू, मिट्ठू, सावधान हो जाओ। वो देखो मगरमच्छ हमारी तरफ ही बढ़ रहा है। नदी से दूर हो जाओ। आज तो तुमने बचा लिया, नहीं तो मैं मगरमच्छ का नाश्ता बन जाता। शेरू, भोलू और मिट्ठू हंसने लगे। तीनों मगरमच्छ से बचकर फिर से अपनी मंजिल की तरफ बढ़ने लगे। थोड़ी ही देर में उन्हें वो मंदिर नजर आया जहां वो चमत्कारी मोती पड़ा था। वो जल्दी से मंदिर के पास पहुंच गए। मंदिर के दरवाजे के पास पहुंचते ही वहां एक बड़ा सा सांप आ गया और वो जोर जोर से फुफकार मारने लगा। कौन हो तुम तीनों? पर बोला, मैं शेरू हूँ और यह मेरे दोस्त भोलू बंदर और मिट्ठू तोता है। अब हटो हमारे रास्ते से और हमें जाने दो। सांप ने फिर जोर से फुफकार मारी और हंसते बोला, हाँ, मेरे होते हुए कोई भी यहाँ से नहीं जा सकता। कोई जा सकता है तो वो सिर्फ मेरे पेट में जा सकता है, मंदिर के अंदर नहीं, समझे? अब तुम तीनों मेरे मुंह में जाने के लिए तैयार हो जाओ। शेरू बोला, अभी तुम्हारा पाला हमसे नहीं पड़ा है, अभी दिखाते हैं तुम्हें। भोलू बोला, शेरू, इसके साथ चालाकी से काम लेना पड़ेगा। हम इस बड़े से सांप से जीत नहीं सकते। मैं यह पत्थर दूसरी दिशा में फेंककर इसका ध्यान बटाता हूँ, फिर हम चुपके से दरवाजा पार कर लेंगे। तुम तैयार रहना। भोलू ने एक पत्थर उठाया और जोर से दूसरी दिशा में फेंका। पत्थर के गिरने की आवाज से सांप उस दिशा की तरफ देखने लगा। तभी तीनों जल्दी जल्दी से दरवाजे के पार निकल गए। दरवाजा पार करने के बाद उन्होंने देखा कि मंदिर काफी पुराना है और एक जगह दूसरे दरवाजे पर बड़े बड़े अक्षरों में एक पहेली लिखी हुई थी, जो डर से लड़ता है वहीं जीत पाता है। पहेली पढ़कर शेरू बोला, अरे यह तो मेरे लिए लिखा हुआ है। इतना कहकर उसने दरवाजे को जोर से धक्का मारा। दरवाजा एकदम से खुल गया। अंदर से रोशनी आ रही थी और वहां एक चमकता हुआ मोती पड़ा हुआ था। मोती देखकर तीनों खुश हो गए और मोती की तरफ बढ़ने लगे। मोती के पास पहुंचकर शेरू ने तुरंत मोती को उठा लिया। मोती उठाते ही जोर से गर्जना हुई। पूरा मंदिर हिलने लगा। तीनों घबरा गए और बाहर की तरफ भागने लगे। तीनों तेजी तेजी से बाहर की ओर भाग रहे थे। तभी अचानक भोलू गिर पड़ा। शेरू ने देखा कि भोलू गिर गया है। शेरू ने भोलू का हाथ पकड़कर उसे उठाया और फिर सब बाहर की ओर भागने लगे। तीनों सकुशल बाहर निकल आए थे और बुरी तरह से हाँफ रहे थे। मिट्ठू बोला, वाह क्या रोमांच था। फिर तीनों जोर जोर से हंसने लगे। तीनों खुश थे कि उन्होंने अपनी मंजिल पा ली है। अब तीनों फिर से नाचते गाते हुए अपने घर की तरफ चल पड़े थे। झूमते गाते हम चपड़े मुट्ठी लेकर अब घर की ओर बढ़े। हर कदम में हाँ गर्व भरा, तीनों ने मिलकर सपना सवारा। उड़ते उड़ते गई तो सुनाऊं, राजा को खुशियों की बात बताऊं। नाचते हुए लाऊं मैं मोती, सपनों से भरी है अब झोली। राजा को दूंगा मैं उपहार, जंगल को मिले नई बहार। राजा बोला वीरों को सलाम, शेरू को मिला रज तलग तलक दिया नाम। भोलू को मीठे फाला हजार, निक्कू को मोर रप्पन खुपहार। मिलके किया है ये कमाल, सच होगा सपनों का हाल। जंगल बोले जय जयकार, तीनों सच्चे नायक अपार। चल नाचे झूमे मस्काए, खुशियों का त्योहार मनाए। मिलके किया है ये कमाल, सच हो गया सपनों का हाल। जंगल बोले जय जयकार, तीनों सच्चे नायक लपार। चलो नाचे झूमे मुस्काए, खुशियों का त्योहार मनाए। ओ, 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 ओ।
अपने घर पहुंचकर शेरू ने वो चमत्कारी मोती महाराज शेर सिंह को दे दिया। सभी जानवरों ने शेरू, भोलू और मिट्ठू की तारीफ करी। शेर सिंह ने शेरू को सबके सामने ताज पहनाया। भोलू बंदर और मिट्ठू तोते को भी इनाम दिया। चमत्कारी मोती से शेर सिंह ने अपने जंगल का सुधार किया और सभी जानवरों की मुश्किलें दूर कर दी। अब सब खुश थे और शेरू और उसके दोस्तों की तारीफ करते थे। शेरू, भोलू और मिट्ठू यह सुनकर फिर से नाचने और गाने लगे। मिलगा मोती चमचम करता, हर दिल में अब सपना हंसता। शेरू को मिला राज ताज, सबने बोला ये है राजा। मुझे मिला इनाम बड़ा, क्योंकि साथ न छोड़ा पभी डगर का। मैंने उड़कर राहत पाई, हर मुश्किल में सबकी सम्मत निभाई। जंगल में बज उठी बंसी, हर टहनी पर झूमे हंसी। फूल खुले, चुड़ियां गाई, सबने मिलकर खुशियां मनाई। उन तीनों ने कर दिखाया, मुंतिला का रंग जमाया। हिम्मत, दोस्ती और प्यार बने जंगल के सच्चे उपहार। हम तीनों ने कर दिखाया, मोती लाकर रंग जमाया। हिम्मत, दोस्ती और प्यार बने जंगल के सच्चे उपहार। हम तीनों ने कर दिखाया, मोती लाकर रंग जमाया। हिम्मत, दोस्ती और प्यार बने जंगल के सच्चे उपहार। हम तीनों ने कर दिखाया, मोती लाकर रंग जमाया। हिम्मत, दोस्ती और प्यार बने जंगल के सच्चे उपहार। कर दिखाया। मोरल: बच्चों, हिम्मत और दोस्ती से बड़ा कोई खजाना नहीं। अगर तुम डर से लड़ोगे और अपने दोस्तों का साथ दोगे तो हर मुश्किल जीत सकते हो। दोस्तों, कैसी लगी आपको शेरू, भोलू और मिट्ठू की कहानी? अगर अच्छी लगी है तो कमेंट करके जरूर बताएं और हाँ, शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।